অনুষ্ঠান শেষে বিবেকানন্দ ময়দানে আয়োজিত সাংবাদিক সম্মেলনে মিলিত হন কেন্দ্রীয় মন্ত্রী শিবরাজ সিং চৌহান বিবি জি রামজি আইন বলবতে রাজ্য সরকারের সমর্থনের কথা ঘোষণা করেন তিনি এই আইনকে রোজগারের গ্যারেন্টি ও গ্রামীণ এলাকায় পরিকাঠামো গড়ে তুলতে প্রযুক্তি নির্ভর এক গুরুত্বপূর্ণ পদক্ষেপ হিসেবে উল্লেখ করেন তিনি বলেন ত্রিপুরায় সব গরিব পরিবারে পাকা ঘরের ব্যবস্থা করে দেওয়া হবে কোনও পরিবারই পাকা ঘর ছাড়া থাকবে না বলে আশ্বাস দেন এছাড়া প্রধানমন্ত্রী গ্রামীণ সড়ক যোজনা राष्ट्रीय कृषि विकास योजना उल्लेखल करोजना बनाई इंदिरा जी नेहरू जी, जी राजीव जी सैकड़ों योजना इन अपने नाम पर बनाई और इन्हीं ने कांग्रेस इसका नाम था पहले संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना के बाद इन जवाहर रोजगार योजना नाम रखा था जो तो गाँव में मजदूरी देने वाली योजना पहले थी जब हर रोजगार योजना का बदल के मनरेगा कर दिया तो क्या जवाहरलाल जी का अपमान हो गया मनरा मनरेगा से बदल के नरेगा किया फिर नरेगा से बदल के मनरेगा कर दिया ये तो कांग्रेस के लोग झूठा बिलाप करते हैं और गलत फहमी पैदा करने कांग्रेस सचमुच में झूठ की दुकान है का बाजार है और अफवाहों की मशीन है ऐसी झूठी अफवाहें फैलाने का काम करते हैं जिसमें कोई वजह नहीं आज हमने तो सारी चीजें स्पष्ट की